हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम पंकज कुमार है। आज का टॉपिक है, आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि मेरा लैपटॉप जो है वो काफ़ी पुराना है और ये काफ़ी स्लो चल रहा है। तो मैं आज इसको हार्ड डिस्क लगा हुआ है इसमें, तो आज मैं हार्ड डिस्क को रिप्लेस करके SSD लगाने वाला हूँ। 256 GB का SSD लगाने वाला हूँ। काफ़ी स्लो हो जाने के बाद मुझे फास्ट करने का ऑप्शन यही रहता है कि आप SSD लगाओ या तो फिर आप इसको रैम को बढ़ा दें। तो मैंने इस लैपटॉप में मेरा 4 GB का रैम ऑलरेडी पड़ा हुआ है, i5 है, 3rd जनरेशन। 2 GB ग्राफिक्स के साथ है लैपटॉप, लेकिन फिर भी इस लैपटॉप का स्पीड कम है, तो मुझे कोई और ऑप्शन नहीं लगा SSD लगाने का अलावा। तो मैं इसमें SSD लगाने वाला हूँ एकदम लाइव प्रूफ। तो आप देख सकते हैं, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा प्लीज़। तो चलिए मैं इसमें SSD लगाता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको SSD चाहिए। तो मैं पहले SSD लेके आ गया हूँ मार्केट से। देख सकते हैं 256 GB का SSD है, कंसिस्टेंट 5 ईयर वारंटी के साथ, सॉलिड स्टेट है। देख सकते हैं इसका सीरियल नंबर यहाँ पे है, कंसिस्टेंट लिखा हुआ है। चलिए इसको कैसे लगाते हैं, आप चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो चलिए लगाने के लिए सबसे पहले आपको SSD को ओपन करना है। देख सकते हैं दोस्तों, SSD है, फ्रंट साइड से ऐसा दिखता है। ये 2.5 mm का SATA SSD है, 6 GB पर सेकेंड का स्पीड देता है ये, सॉलिड स्टेट ड्राइव। तो चलिए इसको मैं ओपन करता हूँ, साइड करता हूँ। डिफरेंट कलर का कंपनी का SSD आता है दोस्तों। तो मुझे ये ठीक लगा SSD। तो मुझे लगभग ये 1800 के समथिंग पड़ा है, 256 GB का SSD। तो कैसे इसको लगाना है चलिए बताता हूँ। तो मैं इसको लगाना है मुझे, मैं कैडी भी आता है, जिसको कैडी के देख सकते हैं, एक कैडी भी रहता है। आप इसमें भी लगा के DVD राइटर के थ्रू लगा के आप इसको लगा सकते हैं DVD राइटर की जगह पे भी। तो मुझे डायरेक्टली इसको रिमूव करके मुझे 256 GB का SSD ही लगाना है, इसमें हार्ड डिस्क को हटा देना। तो हार्ड डिस्क को रिमूव करना है और SSD को लगाना है। तो चलिए हार्ड डिस्क को रिमूव करते हैं पहले लैपटॉप से, उसके बाद SSD को लगाते हैं। तो पहले मैं रखता हूँ SSD को साइड पे। SSD को लगाने के लिए सबसे पहले आपको लैपटॉप को उल्टा करना है। लैपटॉप को आप देख सकते हैं DVD राइटर के साइड में भी आप लगा सकते हैं SSD कैडी की मदद से। तो मुझे डायरेक्टली हार्ड डिस्क को रिमूव करना है और SSD को लगाना है। तो मैं पहले देख सकते हैं मेरा हार्ड डिस्क इस सेट लगा हुआ है, लगभग हार्ड डिस्क मेरा बाहर के साइड से ही खुल जाएगा, मुझे लैपटॉप को ओपन नहीं करना होगा। अगर आपको लैपटॉप को ओपन करना पड़े तो आप ओपन भी कर सकते हैं एक स्क्रू ड्राइवर के सहायता से। तो मैं रिमूव कर लेता हूँ। देख सकते हैं मैंने तीन स्क्रू पहले से ही खोल कर रखा था। तो मैं यहाँ से हार्ड डिस्क को रिमूव करता हूँ। देख सकते हैं मेरा C8 का 320 GB का हार्ड ड्राइव लगा हुआ है। तो मैं देख सकते हैं दोस्तों कि ये कैप है जो हार्ड लैपटॉप के साथ ही असेंबल होके आता है, लग के आता है। तो मेरे SSD के साथ तो ये है नहीं। तो चलिए पहले ये आपका कैप को इस SSD पे लगाते हैं कैप को, और फिर मैं SSD को इंसर्ट करता हूँ। तो देख सकते हैं एक स्क्रू दिया हुआ है, इजीली निकल जाता है। मैं इसको तो यहाँ पे ये देख सकते हैं कितना इजीली मेरा हार्ड डिस्क रिमूव हो चुका है। हार्ड डिस्क से रिमूव हो चुका है कैप को। तो कैसे लगाना आप देख सकते हैं। जस्ट आपको इसको यहाँ पे मैं रख देता हूँ स्क्रू की जगह पे, और इस पे मैं स्क्रू कर देता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों मेरा हार्ड डिस्क इस कैप के ऊपर अच्छा तरह से लग चुका है। तो चलिए मैं अपने SSD को इसके ऊपर इंसर्ट करता हूँ। तो इंसर्ट करने के लिए सबसे पहले हार्ड डिस्क को उल्टा करते हैं, बस इसको प्रेस करेंगे ये हार्ड डिस्क लग जाएगा। देख सकते हैं SSD इस पर लग चुका है। फिर बाहर के साइड देख रहे हैं 4 स्क्रू कसने का ऑप्शन है। तो चलिए मैं स्क्रू कर देता हूँ।
देख सकते हैं स्क्रू मेरा बढ़िया तरह से लग चुका है। 4 स्क्रू में और 3 स्क्रू और मैं लगा दूंगा। तो पहले चलते हैं इस लैपटॉप की ओर, इसको बूट करते हैं, ऑन करते हैं और इसमें विंडो इंस्टॉल करते हैं। तो दोस्तों चलिए अब इसमें विंडो को इंस्टॉल करते हैं। SSD लगाने के बाद, SSD लगाने के बाद आप देख सकते हैं एक बूटेबल पेन ड्राइव आपकी ज़रूरत है। बूटेबल पेन ड्राइव होना चाहिए। तो बूटेबल पेन ड्राइव को मैं पहले इस पर प्लग करता हूँ, देख सकते हैं। प्लग करने के बाद चलिए मैं इसका पावर ऑन करता हूँ। पावर ऑन करने के बाद आपको डेल का F21 बोर्ड की जो होता है, F21 होता है। तो चलिए F21 को प्रेस करता हूँ। F21 प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं इसमें ऑप्शन आ रहा है इंटरनल HDD। तो मैंने SSD लगाया है तो यहाँ पे HDD शो कर रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं USB स्टोरेज ड्राइव। तो मुझे बूट करना है, अभी फ़िलहाल USB को बूट करना है ताकि मैं इसमें विंडो इंस्टॉल कर सकूँ। तो आप एरो को से नीचे आ सकते हैं और यहाँ से इंटर प्रेस कर दीजिएगा तो आपका यहाँ पे बूट लेना स्टार्ट हो जाएगा। तो बूट होने देते हैं इसको, देख सकते हैं बूटिंग होना स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों इसके बाद आगे का ऑप्शन है आ चुका है। तो इसके बाद आपको विंडो इंस्टॉल करने के लिए यहाँ से देख सकते हैं इंग्लिश इंडिया सेलेक्ट हो चुका है। तो यहाँ से मुझे नेक्स्ट कर देना है, तो मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। यहाँ से इंस्टॉल नाउ पे टिक कर सकते हैं। विंडो इंस्टॉल करना काफ़ी ईजी है दोस्तों, बस एक बार आपको समझ में आना चाहिए कि कैसे इंस्टॉल होता है। एक बार देखने के बाद यहाँ से आपके पास प्रोडक्ट की है तो दे सकते हैं। मेरे पास नहीं है तो मैं आई हैव नॉट कर देता हूँ। सारा ऑप्शन दिया हुआ है, आप कौन सा विंडो का वर्जन को इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, देख सकते विंडो 10 एजुकेशनल वन। तो मुझे विंडो 10 प्रो को डाउनलोड करना है तो मैं प्रो पर सेलेक्ट कर दिया। यहाँ से मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। यहाँ पे लाइसेंस के लिए मांग रहा है, आई एक्सेप्ट लाइसेंस टर्न कर देता हूँ। यहाँ पर टिक कर देना आपको। उसके बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ से आपको कस्टम वाले सेक्शन पे जाना है, कस्टम वाले को टिक करना है। यहाँ से देख सकते हैं SSD है जो यहाँ पे शो हो रहा है। तो चलिए इसका पहले मैं पार्टीशन कर लेता हूँ। पार्टीशन करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है, तो मैं इसको डिलीट करता हूँ। मुझे इसको बनाना है 60 GB का, तो मैं 60,000 कर देता हूँ। तो मेरे 70 वगैरह, आपका सी ड्राइव कितना होना चाहिए वो हिसाब से आप कर सकते हैं। तो मेरे सी ड्राइव के लिए लगभग 50 से 60 GB के अप्रोक्स मुझे चाहिए। मैं लगभग 58 GB का बना चुका हूँ। अब बाकी मैं इसका एक्सटर्नल यूज करता हूँ बाकी सॉफ्टवेयर या डेटा रखने के लिए। तो यहाँ से मैं नेक्स्ट कर दिया। देख सकते हैं दोस्तों मेरा सी ड्राइव लगभग 58 GB का है। तो 58 GB काफ़ी है मेरे लिए। तो यहाँ से मैं इसको एक बार कर देता हूँ फॉर्मेट। फॉर्मेट करने के बाद यहाँ से मैं कर देता हूँ नेक्स्ट। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे कॉपी, मेरा विंडो जो है कॉपी होने लगा, मतलब इंस्टॉल होने लगा। आप देख सकते हैं नीचे पे इंस्टॉलेशन विंडोज़। तो कुछ वक्त लगेगा, इसमें कुछ वक्त टाइम लगेगा। तो चलिए मैं वेट कर लेता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे SSD लगा हुआ, तो ये काफ़ी स्मूथली रन कर रहा है, काफ़ी स्पीडली इंस्टॉल भी हो रहा है। तो इसको इंस्टॉल होने देते हैं, चलिए वेट करते हैं। देख सकते हैं ये 100% हो चुका था, ये अपग्रेड हो रहा है। अब यहाँ पे इंस्टॉल फीचर इंस्टॉल अपडेट हो चुका है। अब यहाँ पे फिनिशअप लिख पे टिक कर, अब फिनिशअप पर लिख सकते हैं। यहाँ से रिस्टार्ट का ऑप्शन बोला जा रहा है कि ये कंप्यूटर यू रिस्टार्ट, तो मैं यहाँ से रिस्टार्ट नाउ कर देता हूँ। रिस्टार्ट होने के बाद ऑटोमेटिक ये ऑन हो जाएगा, देख सकते हैं दोस्तों। उसके बाद आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ से ऑन हो रहा है।
सकते हैं। गेट रेडी आ चुका है। ये दोबारा से रिस्टार्ट हो चुका है। दोबारा से स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। तब यहाँ से आपको पूछा जा रहा है, कंट्री को चूज़ कर लेना। यहाँ से आपको कौन सा स्टेट से है देख सकते हैं दोस्तों। मुझे मेरा इंडिया है तो मैं इंडिया को सिलेक्ट कर लिया। यहाँ से आपको यस कर देना है। यस कर देने के बाद यहाँ पे आपको लैंग्वेज चूज़ करना है, कौन सा आप लैंग्वेज चाहते हैं, या आप अपना कौन सा लैंग्वेज में, तो आप अपना कंट्री चूज़ कीजिए। मैं यहाँ से इंग्लिश इंडिया कर देता हूँ। इंग्लिश इंडिया करने के बाद नेक्स्ट कर दीजिएगा। यहाँ से आप स्किप कर सकते हैं। स्किप करने के बाद यहाँ पे वाईफाई को मांग रहा है, तो मुझे वाईफाई इसको देना नहीं है वरना काफ़ी अपडेट ले लेगा। तो यहाँ से मैं डू नॉट आई हैव इंटरनेट कर देता हूँ। यहाँ पे कस्टम लिमिट सेटअप। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे डेस्कटॉप नाम दे देना। तो चलिए मैं अपना नाम दे देता हूँ। मैंने यहाँ नाम दे दिया। यहाँ से मुझे नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद फिर नेक्स्ट पासवर्ड डालना था, पासवर्ड भी डाल सकते हैं। यहाँ से एक्सेप्ट, यहाँ से भी एक्सेप्ट कर सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं हाई लिख के आ गया है। देख सकते हो पूरा तरह से ये मेरा विंडो है, इंस्टॉल हो चुका है विंडो 10। तो प्लीज़ वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए बढ़ते हैं किसी और वीडियो पे, मिलते हैं।